विशालगड या ठिकाणी झालेल्या घटनेचा हिंगोली एम आय एम आणि सज्जाद बिल्डर मित्रमंडळ आणि विविध मुस्लिम संघटना यांनी या घटनेचा निषेध करत हिंगोली येथील जिल्हाधिकारी यांना निवेदन देऊन गाजापूर घटनेत दोषींवर कडक कारवाई करण्याची मागणी केली आहे गाजापूर विशालगड येथील अतिक्रमण हटवण्याच्या नावाखाली गाजापूर गावातील मुस्लिम बांधवांच्या घरांवर अचानक आलेल्या हजारो समाजकंटकांनी मुस्लिम महिला लहान मुलांना मारहाण करून हल्ला चढवला तसेच मुस्लिम बांधवांच्या घरांना लक्ष्य करून घराची तसेच घरातील साहित्याची तोडफोड करून दुचाकी चारचाकी वाहनांची जाळपोळ केली तर मुस्लिम समाजाचे धार्मिक स्थळ मस्जिदची देखील तोडफोड करण्यात आली असून यामुळे मुस्लिम बांधवांच्या भावना दुखावल्या गेल्या आहेत या घटनेचा निषेध करत हिंगोलीत एम आय एम तसेच हिंगोली शहरातील उल माये हिंद तसेच मुस्लिम विविध संघटनांनी घटनेचा निषेध करत जिल्हाधिकारी यांना निवेदन देत दोषींवर कडक कारवाई करावी अशी मागणी केली आहे यावेळी हिंगोली एम आय एम जिल्हाध्यक्ष हाजी बुरहान पहेलवान शहर जिल्हाध्यक्ष इब्राहिम खान नगरसेवक शेख शकील मौलाना जुनेद उल रेहमान आझाद काश्मीर मौलाना हाफिज नसूर अशरफी आणि सज्जाद बिल्डर मित्र मंडळाच्या वतीने देखील निवेदन देण्यात आले आहे पर गाझापूर जुलै सन दो हजार जो घटना हुई है वो पूरे महाराष्ट्र को शर्मसार करने वाली घटना है किसी भी मजहब का या किसी भी धर्म के मानने वालों का जो पवित्र स्थल होता है उसको तोड़ना वहाँ पर जाकर किसी की धार्मिक भावनाओं को तकलीफ और आहत करना ये पूरे महाराष्ट्र को शर्मसार करने वाली घटना है आपने वीडियो में देखा होगा छोटे छोटे मासूम बच्चे महिलाएं रो रही है मुझे तो सिर्फ इतना लगता है कि जिन लोगों ने लोकसभा के अंदर एम एम फैक्टर ने मराठा और मुस्लिम फैक्टर ने बहुत बड़ा असर किया और महाराष्ट्र उनका पहला टारगेट है ये भी हो सकता है कि मराठा समाज और मुस्लिम समाज में दूरियां बनाई जाए इसलिए ऐसा कुछ उस रैली में किया गया जिससे मुसलमानों को तकलीफ पहुंचे और ये दोनों समाज एक दूसरे से लड़ जाए या आजू बाजू या आमने सामने आ जाए हम महाराष्ट्र शासन से ये गुजारिश कर रहे हैं कि ये मुल्क जो है वो संविधान से चलेगा डॉक्टर भीमराव साहब अंबेडकर का जो संविधान हमारे मुल्क में है वो हर एक को कहता है इक्वालिटी बिफोर लॉ इस मुल्क के हर नागरिक को बराबर का दर्जा दिया गया है मेजोरिटी ऑफ लॉ नहीं कहा गया कि जिनकी अक्सरियत है वो हथोड़ा लेके पहुंच जाएंगे और धार्मिक नारे मारेंगे महिलाओं को परेशान करेंगे गरीबों के झोपड़े और घरों को तोड़ डालेंगे ये मुल्क संविधानिक तरीके से चलेगा संविधान से चलेगा तो हम महाराष्ट्र हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि जो दोषी है उन पर कड़ी कार्रवाई की जाए हम मराठा समाज के भाइयों के भी शुक्रगुजार गुजार है जिन्होंने इस घटना की निंदा की और सामने आकर ये बात कही कि ये जो हो रहा है वो गलत हो रहा है एनडीबी न्यूज मराठी हिंगोली